नमस्कार यू ट्वेंटी फोर न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचं पुन्हा एकदा स्वागत आपण पाहतो की एक पातों के चांगला शिक्षक आपलं भविष्य बदलू शकतो किंवा आपली लाईफ चेंज करू शकतो गुड टीचर कॅन चेंज युअर लाईफ असं आपण म्हणतो तर आज या ठिकाणी सन अकॅडमी आणि माजी नगरसेवक शेख मुदस्र अहमदिसाक यांच्या वतीने या ठिकाणी आज कार्यक्रमाचं आयोजन करण्यात आलं होतं ज्यामध्ये जे रिटायर्ड शिक्षक आहेत जे माजी शिक्षक आहेत त्यांचा सत्कार येणारा भविष्यतील पिढीच्या हस्ते करण्यात आलं आपण म्हणतो की जे विद्यार्थी आहेत ते भारताचं भविष्य आहे आणि त्याला आज खरोखर प्रेरणा देण्याचं काम माजी नगरसेवक शेख मुदस्र अहमदिसाख आणि सन अकॅडमी यांनी केलं आपल्यासोबत कादिर सर आहेत जे की एक माझे शिक्षक है सर काय सांगाल आजचा जो कार्यक्रम या ठिकाणी पार पडला काय माहिती द आज आज यहां पर मुकुंद के तालीमी आफता तबके के, के नौजवानों ने मिलकर यह एकेडमी की बुनियाद रखी ये बहुत ही हमारे लिए खुशी की बात है कि नगर जैसे आबादी के बस्ती में हमारे यहाँ पर हमारे समाज में ऐसे बड़े बड़े तलम याफ़्ता लोग हैं और जिनको इसका एहसास है कि एजुकेशन के लिए हमने कुछ करना चाहिए इसी बुनियादी उसूल की बिना पर इन्होंने यहाँ पर सना एकेडमी और खसूस हमारे इस इलाके के सबिक कॉर्पोरेटर मुदसर साहब और दीगर हमारे अहबाब हैं ये बड़े तालीमी याफ्ता लोग हैं इन्होंने इनकी एजुकेशन की कदर और कीमत को जानते हुए सबक टीचरों को यहाँ कर बुलाकर उनका एजाज किया आज उन्होंने हमारा एजाज किया मुस्तबिल में अल्लाह ताला उनका एजाज भी करेंगे बड़ी मस्जिद स्टडी सेंटर हमने इसलिए कायम किया है कि मुकुनगर के अंदर ऐसे तालीम हासिल करने वाले बहुत सारे होशार बच्चे और जहीन बच्चे हैं मगर उनके मकान में रहने का बैठने का स्टडी करने का इंतज़ाम नहीं है एक एजुकेशन का एक माहौल वहाँ तैयार होने होना उस हॉल के अंदर एक तालीमी माहौल तैयार करने के लिए हमने अला तालीम हासिल करने के लिए जैसे कि यूपीएससी, एमपीएससी, नेट है और दीगर जो हुकूमत ने बड़े अहदे के नए एग्जामिनेशन कायम किए हैं उसमें हमारे बच्चे आगे बढ़ रहे हैं ये इसकी बात का फख्र है आप लोगों को ताजुब होगा कि मुकुंड नगर में एक फैमिली ऐसी है जिनके यहाँ पर तीन ऑफिसर लाइन के लोग हैं ऑफिसर नहीं बल्कि कलेक्टर के पोस्ट के ऊपर फायज है पांच छह छह शहर के वो जिम्मेदार हैं लातूर में है उधर है एक ही फैमिली के आज परसों के रोज में हम देखा हमारे स्टडी सेंटर में दो बच्चे ऐसे आए जो आला तालीम हासिल किए हुए और बरसरे रोजगार है गवर्नमेंट अपॉइंटेड है गवर्नमेंट के ओहदों पर ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए मगर स्टडी सेंटर के अंदर लोगों ने आना चाहिए वहां पर सारे बातें और ये मुफ्त में इंतजाम किया हुआ है इंतज़ाम विश्वास वास्ते किए स्टडी सेंटर के अंदर के बड़ी मस्जिद जो है ये दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम को भी अहमियत देती है बग़ैर दुनियावी तालीम के हमारे आ, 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 हमारी जिंदगी बसर नहीं हो सकती दो तालीम दीनी भी तालीम होना मगर दुनियावी तालीम का भी होना और आज के दौर में तो बग़ैर एजुकेशन के कुछ है ही नहीं इसी वास्ते ये स्टडी सेंटर कायम किया सुबह सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक हमने उसका वक्त रखा है और फ्री में रखा है दसवीं बारहवीं के बच्चे भी वहां का आ सकते हैं और आला तालीम हायर एजुकेशन है जैसे एम यूपीएससी जो भी है अभी बहुत से कोर्सेज गवर्नमेंट ने निकाली है नए नए एजुकेशन के मैदान के अंदर इस टेक्नोलॉजी के दौर में एजुकेशन की बहुत अहमियत है और ये जो नौजवान तबका है एजुकेशन के लिए कोशिश कर रहा है आज इन्होंने हमारे बड़े स्टडी सेंटर को देखकर कर इन्होंने को खुशी हुई इसी त्यौहार से इन्होंने सना एकेडमी भी कायम किया इसी सना एकेडमी में से ये नौ नौर बच्चे एजुकेशन हासिल करके हमारे कौम के और मिलत के होनहार बच्चे बनेंगे जिसका हमको फक्र हासिल होगा हम सब इन बच्चों के लिए दुआ करते अल्लाह ताला इनको अच्छे से अच्छा इंसान बनाए तालीम हासिल करे और हुकूमत के जितने भी बड़े बड़े अहदे हैं इनके ऊपर ये फायज रहे ये हमारे लिए इन श्ला मुस्तबिर में साबित होंगे हम लोगों को ख़ास कर हम सबक टीचर है बुला कर हमको योम उस के मौके पर हमको एजाज हमारा एजाज किया हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं जिन लोगों ने हमारा इजाज़ किया मुस्तबिल में भी कौम और मिल्लत उनका इजाज़ करेंगी इस एतबार से वो भी काम के लिए कोशा रहे एजुकेशन मैदान में ये हमारे जो नौजवान है दिना चाहे औचित्य साधु नामी शेख मुदसर अहमद इसाक मित्र मंडल व सन अकेडमी उबेद सर संयुक्त विद्यमाने जे अपने परिसर रिटायर्ड टीचर है त्यांचा एक सत्काराचा कार्यक्रम या देशाचे भावी भविष्य यांच्या हस्ते ठेवण्यात आला होता आणि हे जे शिक्षक लोक या कार्यक्रमाला उपस्थित झाले व त्यांनी जो त्यांचा सत्कार स्वीकारला त्यांचे मी आभारी आहे सन अकॅडमीचे मुख्य शिक्षक जे आहेत उबेद सर आपल्या सोबत आहेत उबेद जी काय माहिती द्याल आज जे या ठिकाणी रिटायर्ड शिक्षकांचा सन्मान करण्यात आला त्याचबरोबर आपल्या सन अकॅडमीच्या वतीने मुलांना मार्गदर्शन देखील करण्यात आलं काय सांगाल जी फिफ्थ सितंबर जो टीचर्स डे मनाया जाता है उसमें हमने एक थोड़ा सा एक अलग तरीके से मनाने की कोशिश की हर स्कूल में टीचर्स डे मनाया ही जाता है लेकिन जो टीचर्स जो रिटायर्ड हो चुके हैं कई सालों से उनका एजुकेशन या स्कूल से अभी थोड़ा सा रिलेशन टूट गया है तो उनको हमने बुलाकर और हमारे जो बच्चे हैं जो स्टूडेंट्स हैं तो उनके हमने कोशिश की है कि उन बच्चों को जो एक वाले जो टीचर्स जो जिनसे हमने सीखा तो ये बच्चे भी उनसे कुछ ना कुछ सीख सके हमारी ये कोशिश थी जो कि हर टीचर ने जो भी यहाँ पर हमने फेलिसिटेट किया जो भी टीचर्स आए थे हमारे जो गेस्ट थे हर किसी ने बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बताई बच्चों को और बच्चों ने बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें सीखी उनसे और एक मेन जो है अखलाक कैरेक्टर के बारे में हमें सीखने मिला बच्चों को एजुकेशन तो है ही है साथ में जो अच्छे अखलाक के साथ बच्चे एजुकेशन हासिल करेंगे और आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली हमारी जो आने वाली जनरेशन है ये काबिल भी होंगी स्किलफुल भी होगी एंड दे विल बी ऑफ गुड मैनर्स गुड एटिकेट्स एंड दैट विल बी वेरी बेनिफिशियल फॉर द सोसाइटी थैंक यू पहले तो मैं धन्यवाद देते कि एक अग्न वे पद्धति ने हा सोहळा यांनी साजरा केला कारण शिक्षक दिन हा जे शिक्षक आहेत सध्या शिकवत आहेत त्यांच्यासाठी तर घड त्यांच्यासाठी तर सेलिब्रेट होतोच परंतु जे माझी शिक्षक आहेत ते खरोखरच या आनंदापासून काही वर्ष वंचित झालेले असले तरी आज त्यांना हा आनंद तुम्ही पुन्हा मिळवून दिला आणि हे सुद्धा सांगेन की सन अकॅडमीला माझ्या खूप खूप शुभे शुभेच्छा आणि विद्यार्थ्यांना माझ्याकडनं काही गायडन्स हवं असेल तर कोणत्याही लँग्वेजसाठी इंग्लिश हिंदी मराठी मी एक लँग्वेज टीचर आहे तर जरूर मी त्यांना मार्गदर्शन करीन धन्यवाद माझी मुख्य दीपिका आमिना सय्यद आपल्यासोबत आहेत काय माहिती द्याल कसं वाटतं या ठिकाणी जिंदगी नाम है काटो का सफर का लेकिन राह में फूल बिचारे हमारे उस्ताद तुमको तहसीब और तमदन का सबक देते हैं हमको इंसान बनाते हैं हमारे उस्ताद दस्ते मासूम को लूह कलम देता है नौ निहालों को कंदील हरम देता है बाढ़ता फिरता है रोशनी वो सूरज की तरह डूबता है तो सितारों को जन्म देता है तुमने सवारा गुलों को शगुफों को खार को तुमने हयात बख्शी है फसलें बहार को उस्ताद की अजमत को तराजू में न तोलो उस्ताद तो हर दौर में अनमोल रहा है आपण या ठिकाणी पाहतोय की माझी नगरसेवक शेख मुदसर अहमद इसाक मित्र मंडळ आणि सन अकॅडमी यांच्या वतीने आज मुकुंदनगर भागामध्ये जे माजी शिक्षक आहेत रिटायर्ड शिक्षक आहेत त्यांचा सत्कार समारंभ आयोजित करण्यात आला होता जे येणारी नवीन पिढी आहे त्यांच्या हस्ते माझी शिक्षकांचा सत्कार आज या ठिकाणी करण्यात आला त्याचबरोबर बडी मस्जिद येथे जे स्टडी सेंटर आहे इथे जास्तीत जास्त विद्यार्थ्यांनी येऊन त्या ठिकाणी अभ्यास करावा जे विविध स्पर्धा परीक्षा असतात एमपीएससी असेल युपीएससी असेल जे डबल असेल नीट असेल या सर्व जे परीक्षा असतात त्याच अभ्यासक्रमाला अभ्यासक्रमासाठी लागणारी जी पुस्तकं आहेत ती मोफत उपलब्ध करून बडी मस्जिद या ठिकाणी देण्यात आलेली आहे अशी माहिती कादीर सरांनी यावेळी दिलेली आहे